चैनल प्रियंका ब्यूटी लाइन। तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि क्रिम्पिंग अपने से कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने एक क्रिम्पर लिया है जो टेर्मिक्स का है। आप कोई भी ब्रांड का क्रिम्पर यूज़ कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले हमें इसमें बटन दिए होते हैं तो हमें उनको सेट करना होता है। तो आपके बाल जितने हार्ड होते हैं हमें उस बटन को सेट करते हैं। तो हमने 180 पर लिया है इनको। अब देखिए हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले हमें अपने बालों को अच्छे से कॉम्बिंग कर लेनी है। फ्रेंड्स फिर देखिए हमें सेंटर पार्टिंग करनी है उसमें। फ्रेंड्स जब भी हम कोई भी हेयर स्टाइल बनाते हैं सबसे पहले हमें क्रिम्पर ही करना होता है। अगर आपके बाल हल्के और पतले हैं तो आप उस पर क्रिम्पर ही करेंगे। तो फ्रेंड्स हमने इस पे सिर्फ आगे के बालों में ही क्रिम्पिंग करेंगे। अधिकतर जब भी हम कोई हेयर स्टाइल करते हैं तो वो भी हमें आगे के बालों में ही अधिकतर क्रिम्पिंग की जाती है और हमें पीछे के बालों को अपने को बांध लेना है जो कि हमें डिस्टर्ब ना करें। तो फ्रेंड्स देखिए हमने उनको रबड़ से बांध लिया। तो फ्रेंड्स हमेशा याद रखिए कि क्रिम्पिंग आप हल्के और पतले बालों में कर सकते हैं, जिससे आपके बालों का लुक थोड़ा हैवी हो जाएगा और वो देखने में बहुत ही बाउंसी दिखेंगे। आपकी कोई भी हेयर स्टाइल उसमें फिर आसानी से बन सकती है। फ्रेंड्स देखिए अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले हमें नीचे के बालों से स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हमें नीचे के बालों को एक पार्टिंग कर लेनी है और जो बाल बच जाए उनको आप उधर कर दीजिए। देखिए फ्रेंड्स स्टार्ट हो गया। सबसे पहले हमें इन छोटे छोटे पार्ट्स में लेकर आपको क्रिम्पिंग करनी है। फ्रेंड्स देखिए अगर आपके इंडियन हेयर स्टाइल कुछ भी दे रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्रिम्पिंग से ही स्टार्ट करना होता है। तो आगे के बालों में अधिकतर हम क्रिम्पिंग करते हैं। आप चाहें तो पूरे बालों में भी कर सकते हैं, लेकिन हम आपको आज आगे के बालों में ही दिखा रहे हैं। वैसे अधिकतर आपको इनका यूज़ आगे के बालों में ही किया जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए अगर आपके बाल भी पतले हैं और उसमें कोई भी हेयर स्टाइल नहीं हो पाती है तो आप इसको यूज़ करके देखिए, आपकी बहुत अच्छी हेयर स्टाइल बनेगी। और जिनके बाल सिल्की हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा है।
ट्राई करिएगा, फिर कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह आप घर बैठे भी क्रिम्पिंग कर सकते हैं। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स। तो अब तक आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल, और बगल में बेल आइकन उसको हिट करना बिल्कुल मत भूलिए। तो बाय बाय।